hi friends, welcome to my new another vlogs. So today I am going to see you another vlogs. That is today my best friend whose name is Vishal and he is going to take his new dream car. So actually से उसको भी पता भी नहीं है, एक्चुअली मैं आया हूँ उसको पता नहीं है, ठीक है। वो अभी अंदर में है, मैं आपको दिखा रहा हूँ और अभी उसको जाके सरप्राइज देता हूँ वो कैसा, उसका लुक कैसा रहता है, ठीक है। और मेरे को एक्चुअली उसको आज इतना खुश नहीं है कि मेरे को ज़्यादा खुश लग रहा है कि वो आज कार ले रहा है और उसका जो ड्रीम था वो आज फुलफिल होने वाला है, ठीक है। तो देखते हैं कितना कैसे रहता है उसका डिलीवरी प्रोसेस, कैसे क्या रहता है, ठीक है। अंदर वो बैठा हुआ है, ठीक है, देखिए अंदर बैठा हुआ है, उसको पता भी नहीं है मैं आया हूँ, यहीं पे बैठा हुआ है। आंटी नमस्ते। अलग गाड़ी मैंने भी थुआ देखो, एटा हूँ सेलेरियो ब्लू कलर केमती लगुच, आटा हूँ वागनर व्हाइट कलर, और ये आमर ब्रिजा, दिस इज स्वीट एंड से साइड देखो पूरा लगी पड़ी कागज पत्र काम चली। जस्ट किसी समय पर यहाँ मोर सांग तार डिलीवरी नब से तार ये जगह तार सजा चली डेकोरेशन काम चली, एटा पूरा इंटीरियर डिजाइन कार जिते सब इंटीरियर जो सब लगे है से सब देख, व्हील कवर सब जिते सब सब इंटीरियर जिनस सब इंटीरियर डिजाइन पूरा मारुति सुजुकी स्विफ्ट एटा पूरा म्यूजिक सिस्टम। तार गोटे बहुत बड़ा ड्रीम थिला जे गोटे कार नवा लगी माने विश्वास करिवने आपण माने एते खुशी मते लागुच जे मते लागुच जे मु कार नउची। तो आपण माने कहंतु माने देखंतु तारा इंटरेस्ट माने तार केमती कोन थिला, ताको केते खुशी लागुची ता मोर जाने पे। हेलो फ्रेंड्स, समस्त को फास्ट मोर गुड इवनिंग। मु तो एक्सप्रेस करि पारुनी एक्चुअली, माने माने नो वर्ड्स फॉर टॉक टू सर कौन एक्चुअली मुझे पूरा प्रोब्लेम हो मैंने खुशी ना सब यहाँ मोर सब हो मोर समस्त को जो मैं भगवान बोले माने मोर मझिया मामू जी कि सुभाष बाग ना आ मोर श्रेष्ठ मो माँ
जे कि सुवर्ण कुमार से पापा तो ऑलरेडी मोर ना एम सपोर्ट पर मुझे ये जगह आसिक मुझे आम जेहेतु ड्रीम थिला आम बहुत जिदिया जो जिन करने चाहिए सीटा करी माने करी मो जीवन पचे पड़े जो मतलब करवा माने करी तो करी माने जहाँ भी हो जस्ट एतकी कहना सब बेस्ट मोर प्रदीप भाई से मोर पाखे अच्छा मोर से मो एक्चुअली मैनेजर टा अंडर मु अच्छी बड़ भाई कम सेमती किसी नहीं मैनेजर किसी नहीं मु माने रेस्पेक्ट सेटा मो माँ देखे मो माँ तो आंटी आपन केमती खुशी लगुच केमती एटा मो माँ है मो माँ तो यहाँ देखो गाड़ी आसी लगी सारी आउ केते खुशी छोट छुआ मैंने तो पागल हो जाते खुश पूरा लगुच तो फाइनाली आसी विशाल रो गाड़ी पहुंची सारी